नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम शेठ आया अपने खेत में। देखिए सुबह सुबह ये पाखरा भगाने के लिए है, पंछी भगाने के लिए दाद घिसाते हुए। और दिखाता हूँ तुमको आज जवारी हुरडे की जवारी दिखाता हूँ। स्पेशल हुरडा जवारी, ये देखिए स्पेशल हुरडा जवारी। पंच बहुत ही अच्छी तरह से आई है। हुरडे की जवारी है स्पेशल। आपके यहाँ होता है क्या हुरडा, ये बताओ कमेंट बॉक्स में।